इस खाने से दांत में दर्द होने लगता है। अरे क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? टूथपेस्ट में नमक? पता नहीं यार, इस बारे में हमको रुको मालिक से पूछ के आ रहे हैं। कहाँ है ये मालिक? अरे मोबाइल चला रहा है हर वक्त सिटियाबाजी। सुन बे मालिक, हाँ। मेरे टूथपेस्ट में नमक है क्या? अरे यार बिल्लू, तुम जानवर हो, तुम कहाँ टूथपेस्ट यूज करते हो? जानवर? तो मचा खाओ, अब से जानवर ना बोलना। बताओ मालिक, जानवर बोल रहा है हमको। अरे अभी तुम इधर बैठे हो, यहाँ लो माइक लो इधर। हाँ, मालिक कह रहा है होता तो है लेकिन काला नमक होता है। लेकिन आप तो जानवर हैं, आप तो ब्रश करते नहीं है। बहुत हरामी है यार रिपोर्टर, रुको तुम भी तमाचा खा ही लो। अगली बार से जानवर ना बोलना।